हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी नई वीडियो बनाऊं उसकी नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल के बारे में नई नई वीडियो मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज हम VG50 स्टेबलाइजर के बारे में बात करेंगे। ये इसका वीडियो मैंने पहले भी आपको बनाया था, यूट्यूब पे मेरा पड़ा हुआ है VG50 के बारे में। अब मैंने एक नया VG50 स्टेबलाइजर मंगाया है। इसका कलर आप देख सकते हैं, ये मैरून कलर का है जिसका वीडियो मैंने पहले बनाया था। अब मैंने एक नया वोल्टेज स्टेबलाइजर मंगाया है VG50 का, ये भी है और इसको मैं कई साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ, लगभग चार साल से। इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, मैं जो दूसरा मैंने स्टेबलाइजर मंगाया उसके बारे में मैं आपको फिर से एक वीडियो बना रहा हूँ इसको दिखाने के लिए। ये मेरा दूसरा स्टेबलाइजर, ये पहले वाला वोल्टेज स्टेबलाइजर है, ये भी VG50 है, ये भी VG50 है। ये फ्रेंड्स 165 लीटर से 300 लीटर की फ्रिज के लिए सफिशिएंट होता है। आपकी अगर फ्रिज 165 लीटर है या उससे ज़्यादा है, 190 लीटर है या 300 लीटर तक है तो आप VG50 को लगा सकते हैं। अगर 300 लीटर के ऊपर होगा तो VG100 आता है इसी कंपनी का, वी-गार्ड कंपनी का, आप उसको लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं इसको दूसरा वोल्टेज स्टेबलाइजर है इसको दिखा देता हूँ। ये मेरा बॉक्स है VG50 का, देख लीजिए आप, ये VG50 लिखा हुआ है। ये 200 वोल्ट से 200, इसकी जो इनपुट वोल्टेज रेंज है वो 135 वोल्ट से 280 वोल्ट है। अगर आपका वोल्टेज 135 और 280 के बीच में कहीं पर भी है तो ये आपके वो रेफ्रिजरेटर को एक फिक्स वोल्टेज 220 वोल्ट देता रहेगा ताकि आपकी फ्रिज बिना किसी रुकावट के चलती रहे। तो फ्रेंड्स, मैं इसको दिखा देता हूँ, फिर बाद में इसके फीचर्स मैं आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, ये इसका वारंटी कार्ड है जिसमें आपको 5 साल की वारंटी मिलेगी। अगर 5 साल के अंदर आपके वोल्टेज स्टेबलाइजर में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप इसको कंपनी को कॉल करके ये अपने स्टेबलाइजर को बनवा सकते हैं, ये रिप्लेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये पहले वाला मेरा वोल्टेज स्टेबलाइजर था वो चेरी कलर का था, मैरून कलर का। ये मेरा ग्रे कलर का है। ये देखिए, मैं इसको दिखा देता हूँ, इसको खोल के। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मेरा वोल्टेज स्टेबलाइजर VG50 आ गया। फ्रेंड्स, इसके फीचर्स के बारे में बता देते हैं। फ्रेंड्स, इसमें ये लो वोल्टेज कट ऑफ है, यानी कि अगर वोल्टेज आपका 135 वोल्ट से नीचे होगा तो ये आपका फ्रिज को सप्लाई को कट ऑफ कर देगा, ये आउटपुट पे कोई भी सप्लाई नहीं देगा ताकि आपका फ्रिज बचा रहे। इसी तरह हाई वोल्टेज प्रोटेक्शन दिया हुआ है, हाई वोल्टेज कट ऑफ है। अगर वोल्टेज आपका 280 वोल्ट से अधिक होता है जो आपकी फ्रिज के लिए हार्मफुल है तो ये इसको आउटपुट पे वोल्टेज कट ऑफ कर देगा, काट देगा, आउटपुट पे कोई वोल्टेज नहीं देगा ताकि आपकी फ्रिज बची रहे। इसके अलावा इसमें थर्मल ओवरलोड लगा हुआ है जो कि हाई करंट से आपको के फ्रिज को बचाएगा। इसके बाद इसके अलावा फ्रेंड्स, इसमें फेल सेफ सर्किट प्रोटेक्शन है। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर का कोई भी सर्किट का पार्ट्स फेल होगा तो ये आउटपुट पर सप्लाई नहीं देगा। फ्रेंड्स, जनरली जो पुराने स्टेबलाइजर आते थे उसमें अगर सर्किट का कोई भी फेल हो जाता तो वो उनका रिले नॉर्मली NC कॉन्टैक्ट पे चला जाता है जो कि इनपुट सप्लाई से जुड़ा होता था। अगर हाई वोल्टेज आ रहा है तो वो आउटपुट पे हाई वोल्टेज, सर्किट के फेल होने पे हाई वोल्टेज दे देता था, या लो वोल्टेज आ रहा है अगर सर्किट के फेल होने पर नॉर्मली जो उसका रिले का NC कॉन्टैक्ट है, नॉर्मली अगर रिले NC कॉन्टैक्ट पे जो भी नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट पे जो भी सप्लाई जुड़ी होती थी वो आउटपुट पे चली जाती थी। तो इससे हाई वोल्टेज या लो वोल्टेज आने पे अगर सर्किट फेल होता था तो वो नॉर्मली जो भी सप्लाई इनपुट पे होती थी वही आउटपुट पे दे देता था, जिसकी वजह से फ्रिज खराब हो जाता था। इसमें फेल सेफ सर्किट प्रोटेक्शन है जिसकी वजह से अगर सर्किट में कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आउटपुट पे सप्लाई नहीं देगा, तो ये आपके फ्रिज को प्रोटेक्ट करता रहेगा। इसके अलावा इसमें इलेक्ट्रिक फ्लक्चुएशन जो होता है, जो लाइट के बार बार आने या जाने से फ्रिज का खराब होने का खतरा बना रहता है, वो उसमें प्रोटेक्शन दिया हुआ है। इसमें इलेक्ट्रिकल फ्लक्चुएशन से ये आपके फ्रिज को सेव करेगा। इसमें 2 से 4 मिनट का टाइम डिले दिया हुआ है जिसकी वजह से ये आपका अगर सप्लाई बार बार आ रही है जा रही है तो ये आउटपुट वोल्टेज नहीं देगा जब तक ये उसको स्टेबल इनपुट ना मिले। तो ये इलेक्ट्रिकल फ्लक्चुएशन से भी बचाता रहेगा। थर्मल ओवरलोड हो गया, हाई वोल्टेज कट ऑफ हो गया, लो वोल्टेज कट ऑफ हो गया, थर्मल लोड प्रोटेक्शन हो गया। फ्रेंड्स, ये इसका प्लग है, इसको आप नॉर्मली जैसे कि AC सप्लाई होती है उसमें आप इंसर्ट कर देंगे। इस प्लग को मैं अपना, ये पावर बोर्ड है, मैं इस पावर बोर्ड में लगा देता हूं। फ्रेंड्स, ये मैंने ये लगा दिया। फ्रेंड्स,
कि यहाँ पर रेड एलईडी ग्लो करने लगी। तो फ्रेंड्स ये रेड एलईडी ग्लो करने लगेगी, इसमें 2 से 4 मिनट का टाइम डिले लगा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर ये आउटपुट आएगा, जब ये यहाँ पर एलईडी ग्लो करेगी तब आउटपुट आएगा। अभी तो ये इनपुट इसको यहाँ पर इनपुट सप्लाई मैंने दे दी है इस बोर्ड से, तो ये इनपुट शो कर रहा है कि इनपुट इसमें सप्लाई पहुंच गई है। लेकिन आउटपुट ये तब देगा जब यहाँ पर ये देखेगा कि हमारी जो इनपुट सप्लाई आ रही है सेफ है, तभी आउटपुट पर देगा। तो ये अभी ये चेक कर रहा है, इसमें करीब 2 से 4 मिनट का टाइम डिले होता है। ये अभी 2-4 मिनट में जब यहाँ पर ये एलईडी ग्लो होगी तभी ये आपके आउटपुट पोर्ट पे यहाँ पे सप्लाई आएगी। और यहाँ पर आप अपने फ्रिज का टॉप इंसर्ट करेंगे, यहाँ आप अपने फ्रिज का टॉप इंसर्ट करेंगे और इसको सप्लाई देने के लिए ये प्लग लगा हुआ है, ये हमारी स्टेबलाइजर को सप्लाई दे रहा है ये प्लग। और यहाँ आप अपने फ्रिज के रेफ्रिजरेटर के पावर प्लग को, पावर टॉप को इंसर्ट करेंगे। ये इसका डिज़ाइन है फ्रेंड्स, ये बहुत ही स्लीक, बहुत अच्छा डिज़ाइन है। इसमें ABS प्लास्टिक का इस्तेमाल किया गया है। और ये आप देख लीजिए, मैं इसको दिखा देता हूँ आपको चारों तरफ से। इसमें 5 साल की वारंटी है फ्रेंड्स, किसी भी और स्टेबलाइजर में 5 साल की वारंटी नहीं है फ्रेंड्स, सब में 1 साल या 2 साल की होती है। फ्रेंड्स इसका बाइंग लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप अगर चाहें तो इसको परचेज कर सकते हैं।